तो चलिए शुरू करते हैं। हाय फ्रेंड्स, आप ये देख सकते हो, इसी को बोलते हैं चेकर बोर्ड पैटर्न। और रूबिक्स क्यूब की बात की जाए तो चेकर बोर्ड ये क्यूब इन अ चेकर बोर्ड पैटर्न बना हुआ है। इसकी भी वीडियो मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दी है, आप जाकर देख सकते हो। ये देखने में बहुत कूलेस्ट लग रहा है, उतना ही ये 2x2 में भी देखने में बहुत कूलेस्ट लग रहा है, आप देख सकते हो। इसको भी बनाना उतना ही आसान है जितना ये कूलेस्ट है। तो चलिए इसको बनाते कैसे, वीडियो को स्टार्ट करते। अगर आपको आपके स्क्रीन पे एल्गोरिथम लिखा होगा, आप उसको भी देख के बना सकते हैं, और मेरे मूव्स को भी देखकर आप समझ सकते हैं कैसे इसको बनाना है। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पहले हम ले लेते हैं इस रूबिक्स क्यूब को। आपको स्क्रैम्बल रूबिक्स क्यूब नहीं लेना है, आपको सॉल्व हुआ हुआ रूबिक्स क्यूब लेना है। ये है सॉल्व हुआ हुआ रूबिक्स क्यूब, और इसी पे आप बना सकते हो चेकर बोर्ड पैटर्न। किसी भी साइड से आप होल्ड कर लो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। और इसमें बनाना कैसे है, स्क्रीन पे एल्गोरिथम दिखा, उसको फॉलो करो, और इस वीडियो को प्लीज़ एंड तक ज़रूर देखना। तो सबसे पहले आपको बनाने के लिए इसको ऊपर आर की तरफ टर्न करना है। इसको बोलते हैं राइट साइड से ऊपर आर, और फिर इसको एक बार और करना है, 2 बार, R2 हो गया। अब ये साइड, ये बी के साइड टर्न करना है, एक बार नहीं 2 बार, एक बार और टर्न करने के बाद इसको फिर R' U R', 2 बार R' करना है। तो उसके बाद ये आ जाएगा ऐसे ऐसे। अब देखो तो एक स्पाइरल पैटर्न बन जाता है, वर्टिकल लाइन की तरह एक पैटर्न। लेकिन उससे आपको बनाना तो चेकर बोर्ड पैटर्न ना, तो उसके लिए आपको सिर्फ यहाँ पे एक बार U', 2 बार U' टर्न करना, 1 2। आप देख सकते हैं U2' बन चुका है। कितना देखने में कूलेस्ट पैटर्न लग रहा है। ऐसे और यूज़फुल वीडियो के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, और इसकी वीडियो ज़रूर जाकर देखना। थैंक यू फॉर वॉचिंग। मिलते हैं अगले वीडियो के लिए, और मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करें।